ये जी हमारे पास एक करोला आई हुई थी लाहौर से फॉर फुल रेस्टोरेशन। इस गाड़ी के ऊपर आज पेंट अप्लाई हुआ है और ये जी गाड़ी की फिनिश है आफ्टर पेंट एप्लीकेशन। इस पे पेंट अप्लाई हो गया है। ये पेंट अभी क्योर होगा और इसको हम हीट साइकिल देंगे बूथ में और उसके बाद ये गाड़ी जो है ये ड्राई हो जाएगी। ऐसे प्रोजेक्ट्स की डिटेल्ड वीडियोस देखने के लिए आप हमारा यूट्यूब चैनल कंडीशन टेक सब्सक्राइब कर सकते हैं। ओके जी, थैंक यू फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।